वन व्हीलिंग के लिए पावरफुल इंजन कैसे बनाए, वीडियो एंड तक दी। जी दोस्तों, ज़्यादातर लोग वन व्हीलिंग का शौकीन है, तो ये वीडियो एंड तक देखिए। ये पुराना 72 सीसी होंडा मोटर बाइक है। ये देखिए, इस सिलेंडर में लिखा है 72 CM3। ये 72 सीसी मोटर बाइक है। मैं इसको G5 को कन्वर्ट करूँगा, जिन्हें 100 सीसी इंजन को मैं कन्वर्ट करूँगा। वन व्हीलिंग के लिए बहुत अच्छी काम करते हैं। तो वीडियो अंत तक देखिए कि इस इंजन के लिए मैंने कौन कौन सी पार्ट्स परचेज़ किया, तो मैं आपको ये भी दिखाऊंगा। पहले ये इंजन देखिए, ये होंडा पुराना मॉडल है 72 सीसी। मैं इसको G5 यानी 100 सीसी को कन्वर्ट करूँगा। और इसके बाद ये देखिए, ये सारा सामान मैंने परचेज़ किया। दोस्तों ये देखिए, ये हेड सिलेंडर की स्टड है। मैं इसको भी लगाऊंगा। इस लगाने का तरीका मैं आपको सिखाऊंगा कि पुराना स्टड कैसे निकाले और नया ये स्टड कैसे लगाए। तो वीडियो अंत तक देखिए। वीडियो सिखाने के लिए है कि ये पावरफुल इंजन कैसे बनाए वन व्हीलिंग के लिए। तो पहले ये देखिए, ये 78 सीसी स्टड है लंबा और 72 सीसी छोटा है। और इसके बाद मैं आपको 97 CM3 सिलेंडर दिखाऊंगा। ये देखिए, ये 97 सिलेंडर है। ये भी मैंने परचेज़ किया। और इसके बाद मैं आपको वेट भी दिखाऊंगा और पिस्टन भी दिखाऊंगा कि इसके लिए पिस्टन कौन सा लगाए और क्लच प्लेट कैसे लगाए और कौन सी क्वालिटी का लगाए।